नमस्कार आप सभी को। होप आप सब अच्छे होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे। तो जैसे कि प्लांट हॉल वाली वीडियो में मैंने आप लोगों से शेयर किया था कि ये फर्स्ट लव का प्लांट मैं पहली बार लेके आई हूँ, तो तब इसमें बर्ड्स आए हुए थे और अब वो बर्ड्स फ्लावर में कन्वर्ट हो चुके हैं। और आप देखिए कितने खूबसूरत फ्लावर है, कितने अनरियल से लग रहे हैं ये और कितने खूबसूरत हैं। ये दो कलर में लेके आई थी मैं, एक रेड कलर और एक ये येलो वाला। तो अभी रेड वाला ब्लूम नहीं किया है, कब वो करेगा तो उसकी अपडेट भी शेयर करूंगी मैं आप लोगों से। अभी ये येलो वाला इतना खूबसूरत लग रहा है। सो आज की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय, टेक केयर।